अब मिलिए उस क्रीचर से जिसे देखकर लगता है कि कोई प्री हिस्टोरिक एरा से आया। शूबिल स्टॉर्क अफ्रीका के स्वम्पी एरियाज में पाया जाने वाला बर्ड। इसकी हाइट 5 फीट तक होती है और इसकी चोंच इतनी चौड़ी और मजबूत होती है कि ये छोटे क्रोकोडाइल्स तक को पकड़ लेता है। जब ये चुपचाप खड़ा रहता है तो स्टैचू जैसा दिखता है, लेकिन जैसे ही शिकार सामने आता है ये पल भर में उसे खत्म कर देता है। इसका नाम पड़ा शूबिल, क्योंकि इसकी चोंच लकड़ी के जूते जैसी लगती है। और सबसे डरावनी बात, ये अपने बच्चों में से सिर्फ एक को जिंदा रहने देता है, बाकी को खुद ही मार डालता है। इसलिए इसे लोग लिविंग डायनासोर कहते हैं।